आसीछु ए लोक कौन तुम जानी छ नहीं नहीं माने कौन हले कहछु कहि दो न हां एई लोकटा हम परिसा घर रो भाई गोविंद गोविंद ए होचंते पर भाभी आज ठार मो तरफ तुम निमंत्रण जो दिन तुम 1 वर्ष पूर्ण हम से दिन तुम्हें मो घर को आस प्रथम मो झील जो तुम टे आशीर्वाद कर आपण निमंत्रण करी नथिले भी मु आसी थाते बाबू काहेकि ना ए टोकड़ा जानिछि ता सहित मोर संपर्कटा कोन ओ हेला वर्तमान मृत्युसज्जा दान करने परिप्रेक्षी में मु तुमको कौन संतोष शीघ्र काम सार आपण सिना मो मोहरे मुखाटी दे आपण को बाबार आत्मा को परित्यक्त करि देले ओ आत्मा तृप्त करि गला बाबू ओ गोविंद ओ शेष थर पई शेष इच्छा टिका को जानिबा को चाहिबेनी बाबू ओ गोविंद तुम आत्मा को परितृप्त करने में मुझे सब किसी कर तुम आत्मा मुख्य पाइले मो बापा का आत्मा मुख्य पाइब ओ गोविंद तुम शेष इच्छा कौन कह ओ शेष थर पई मो मोहरे मुखाटी देव एई मो पड़ीसा घरर भाई गोविंद ये हूँ मोर भाभी जी ये मुखा किनते मोर किसी आपत्ति नहीं जाओ प्रभु कार्य कर ना